Thank you so much. Thank you so much. Ninth year. My first time. Just, yeah, like as young as him. happy ninth year, GQ. Very glad that you're becoming a mature toddler. And looking forward to seeing you grow into a teenager and into many, many centuries ahead. I think it'll be a great party and a great award function. So I'm hoping that we'll have a nice time tonight. I'm wearing Amit Agarwal, and it's like a one-piece sari that's made into a dress. I like it. Looks looking lovely. Thanks. Yeah. जी वो नहीं आई अभी वो पहुंच रही है हाँ मैं बहुत पावरफुल थी दोनों और काफ़ी डरा हुआ था मैं आई वॉज वेरी स्केयर्ड व्हेन आई स्टार्टेड यू नो टू व्हेन आई गॉट टू नो दैट आई वॉज वर्किंग विद देम नो आई डिडंट नो यू दैट टाइम आई मेट देम स्ट्रेट आई मेट यू स्ट्रेट एट द एयरपोर्ट सो आई डिडंट नो देम सो आई वॉज स्केयर्ड बट दे वर लवली लाइक टू वर्क विद सो It was a great, and I learned a lot. I learned a lot of Hindi from him, actually. Yeah. Arslan's Hindi is amazing. Yeah? Really? Yeah. His diction is very good. Thank you. I don't know. I think style is a very personal choice, and I think that for me, it's very moody. I think that you have to wear your personality on your sleeve, and as an actor, I have a very mercurial personality. Thank you. Thanks. What about the weather? The weather? Weather. Yeah. Oh, yeah. They should make clothes appropriate to the weather. Weather. Of the place like, that you are at. We are always given clothes which have no appropriation to the place where we're at. So that's a good, weather. Like, yeah. Thank you. GQ is one of the most fashion-forward magazines, and I think they have a great influence on the world of fashion for men, and they make them look really hot and sexy. So continue the great work, and may there be many, many more anniversaries. Happy anniversary. Style advice, I think maybe less is more. Less is more, yeah. Qualities I look for in a man. I think what tops the list for me is integrity, sense of humor, intelligence. That's very important. Let's start with this. Absolutely love Mr. Bachchan. Happy birthday, Mr. Bachchan, and we all love you. Thank you. Thank you.
पूछिए ना सवाल. हाय गुड इवनिंग. I mean, turn 10 and we are looking forward to that. You know, it's really cool. GQ Man of the Year Awards, because I think it's now become all about women. So I think I'm very happy to give one day to men. Why not? You know, a really great team of stylists. I mean, these girls I work with, they are my best friends. So don't ask me. I mean, I just know, they just give me the best stuff and I know how to carry it with confidence, that's it. Thank you. Hi, good evening. The wish right now is I wish I can take that car back home, but otherwise it's always such fun to be at GQ. And everyone's always looking so good, so it's very exciting to be a part of such good-looking people. So, aaj thoda kuch alag karna tha. I'm always out with my curls, so I wanted to do a slick hair back, something different. So, I've tried that today. Red is one of my favorite colors, so you know I wanted to try something different today. So, it was just another different day. Thank you. Yazoo. Yes. Yes. See, I've been with GQ ever since my modeling days, you know, so there's a long connection with GQ. Yeah, come again. Oh, thanks for keeping the men's fashion alive in the country, and hopefully, you know, we'll
see more of you guys all over. Thank you. Hello, hello, namaskar, namaskar. Thank you, yeah. Thank you. हाँ बहुत बहुत ज़्यादा expectations हैं इस film के को लेकर. मैं तो सुबह से shooting कर रहा हूँ. अभी pack up करके आया हूँ. Action shoot कर रहे थे. It's shaping up really well. बहुत अच्छी बनी है. और मैं वेरी वेरी एक्साइटेड कि अब मटेरियल आना शुरू होगा. दीपिका का लुक आया है, शाहिद का आएगा, मेरा आएगा, ट्रेलर आएगा, तो फीडबैक इज़ वेरी वेरी गुड. आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. हाँ पक्का. मेरे भाई पोस्टर पे डेट लग गया. अब देयर इज़ नो लुकिंग बैक. गोली बंदूक से निकल चुकी है और 1 दिसंबर को आएगा सलसला. कुछ जीतू यार आज रात. हसीन रात है और अगर कुछ जीत गया तो मतलब सोने पे सुहागा है. आई एम जस्ट हैप्पी टू बी हियर. हाँ जी हाँ, वो दाढ़ी निकल गई. वो यंग अलाउद्दीन का पोर्शन शूट करना था तो इसीलिए आई मिस माई दाढ़ी. पर एन आइडियल जी क्यू मैन, one who's very comfortable with himself, one who is, for lack of a better phrase, a complete man, you know, one who lives life to the fullest, let's put it that way. Aa gaye? Are sorry, dhada rahe ho yaar tum. Kamal hai yaar, main bhagne wala tha andar. Main Bachchan saab aa gaye ho. यार मैं अमिताभ बच्चन साहब के बारे में जो भी बोलूँ कम है. वो हमारे देश के सबसे बड़े स्टार, मेरे बचपन से लेके आज तक मेरे आइडल. मैं ऑलमोस्ट रोज़ उनके बारे में कुछ सोचता हूँ. यू नो ही हैज सच एन इफेक्ट ऑन ऑल आवर लाइफ. ही इज ट्रूली व्हाट यू कॉल अ ग्रेट मैन, ग्रेट पर्सन. मैं पर्सनली दे दूँगा उनको. अमिताभ बच्चन साहब को मेरी तरफ से हैप्पी बर्थडे. GQ, many congratulations for completing 9 stupendously successful years. Pari ki shooting kaisi chal rahi hai? Bahut badhiya. Bhoot ke avatar mein tu really bahut sahi lagti hai. Aapko har avatar ye kaun sa avatar hai? You know, aaj jahan pe meri shooting chal rahi thi, jahan pe main shoot kar rahi thi, wahan pe zero network tha. और मैं काफ़ी खुश थी क्योंकि मुझे लगा कि ये जो दुनिया है जहाँ पे नेटवर्क नहीं है और लोग आपको नहीं पहुँच सकते और आपके फ़ोन में ना कॉल्स आ रही है ना कोई मैसेजेस आ रहे हैं और कुछ नहीं, आपको पता ही नहीं दुनिया में क्या हो रहा है, कि ऐसी जगह भी है इस दुनिया में. और मैं थी आज उस दुनिया में और वो एक्चुअली वो दुनिया मुंबई में ही है और मैं बहुत खुश थी. मुझे लगा यार ये अच्छी लाइफ है.
तो मुझे एक्चुअली पता नहीं कि आज क्या निकला है और आज क्या लॉन्च हुआ है, तो अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली मैंने कुछ देखा नहीं है, बट अभी मैं अपनी जानकारी थोड़ी बढ़ाऊंगी आपके जितनी सुमित, और फिर मैं अगली बार जब आपको मिलूंगी तो शायद हम इसके ऊपर थोड़ी वार्तालाप कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए बस इस बात को मैं यहीं तक सीमित रखती हूँ कि आज मैं नो नेटवर्क एरिया पे शूट कर रही थी जहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं मिली। मैंने ये जो कपड़े पहने बहुत अच्छे हैं और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, तो मैंने पहने गालवा। आप चाहते मैं आपको स्टाइल एडवाइस दूँ? जनरली मेरा मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि जितना ज़्यादा सिंपल आप अपने यू नो अपने कपड़ों को रखे या अपने स्टाइल को रखे वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है मेरे हिसाब से। जो हर इंसान में होनी चाहिए चाहे वो मैन है या वुमेन है, ऑनेस्टी होनी चाहिए, काइंडनेस कंपैशन होना चाहिए और साथ में एक ड्राइव होनी चाहिए किसी की चीज़ के प्रति, चाहे वो अपने काम के प्रति हो या कोई आपका जो किसे बोलते हैं एक कोई कोई भी सोशल कॉज के प्रति हो, कोई ड्राइव होनी चाहिए। मैं उनको डायरेक्टली दे दूंगी ना, मैं आपके थ्रू क्यों दूंगी। लव यू ऑल, थैंक यू। All of you guys. No, this is my first time to GQ. Congratulations, GQ, and I want to keep coming here. And yeah, that's all. And please watch Ragni MMS. It's coming soon in probably 15 days. Sorry. I'm wearing Collier. And I'm wearing Zara's shoes. Yeah. I think style is something very personal. It's something, it's a way of expressing yourself. So just wear what you feel comfortable in. And I love Ranveer Singh. Yeah. Yeah, and Priyanka Chopra. They are like two of my style icons. Yeah.
yeah, that'll be really nice. Thank you, guys. Ragini MMS is coming out in 15 days. Yeah. It was really nice working with Ekta Kapoor. I'm so happy she gave me this chance to play Ragini, and I love it. Yeah. I feel web is somewhere where I can express myself more as an actor, and yeah, because it's more expressive. Like I can do more of my things as an actor on web than what I would do on TV. So people are loving it. It's bold and it's nice. Yeah. Well, I was just trying to be successful. That's all I would say. Thank you so much. Thank you. So I'm really excited to be back. Obviously. Once I'm not hosting. Exactly, I'm not host and just be fabulous. Good evening, yes, ma'am. Yeah. It's become a group interview. It has. We're are we promoting something? I think Karan has to give off some style advice, you know, I mean, because he's the best person. Are you making her out? She's very stylish. She's exceptionally stylish, very fashionable. Style advice is that less is a lot. Oh my goodness, I love it. Yeah. I love it. Less is a lot. Less is. A lot is less. Less is a lot. That's what I said. Oh. Yes. I can't wait. 29th September. In fact, हमने अभी अभी ये गाना हमने कुछ किया था. इनके lift तेरी बंद. हमने अभी अपने lift में नीचे आते हुए we performed. Yeah, we did. They were so sweet. They did a little. उस बात के हम पैसे लेते हैं. They did a little jig for me. हम देते नहीं. क्या मतलब है आपका? वैसा क्या दे सकते हैं? नहीं, बट जैकलीन ने बहुत प्रमोट किया इस फिल्म को वरुण और तापसी के साथ, और जाहिर है कि इस फिल्म का दूसरा भाग जो आ रहा है फिर से, एंड इट्स अ ग्रेट ओड टू द ओरिजिनल, एंड वी कांट वेट टू सी इट ऑन द 29th. वेरी एक्साइटेड गाइस. आप रेस में भी हैं, देखिए एक के बाद एक बड़ी फिल्में इनके साथ. परफॉर्म कीजिए, परफॉर्म कीजिए, परफॉर्म कीजिए, परफॉर्म कीजिए रेस के लिए. देखिए, हम कोई चीज इस मंच पे कंफर्म नहीं कर सकते. Yes, and you know, we're here, हम डिनाई भी नहीं कर सकते. GQ. Thank you.
हाल है? अमित जी नमस्ते. गुड इवनिंग. नाइंथ ईयर ऑफ जीक्यू, आप कुछ कहना चाहेंगे? वेल, आई वुड लाइक टू विश जीक्यू ऑल द वेरी बेस्ट. कांग्रेचुलेशंस फॉर कंप्लीटिंग 9 इयर्स. और कुछ पूछना है? अमित जी, आप एक डिफरेंट लुक में हैं, तो हम ऐसा माने कि ये ठग्स ऑफ लुक नहीं, ये लुक ठग्स की तो नहीं है. बाली वाली है एक्चुअली. बाली फिल्म के अंदर तो और थोड़ी बड़ी है, नाक वाक चलाया मैंने. हाँ, तो ये चीज़ें ठग्स की है, लेकिन लुक ये ठग्स का नहीं. मुझे रोज़ स्टाइल एडवाइस मिलती है किरण जी से. उनको लगता है मैं ठीक से कपड़े नहीं पहनता हूँ, तो आज मैं टाई वाई पहन के आया हूँ. आपकी फिल्म की बहुत चर्चा है, बच्चन साहब के साथ आपने काम किया है, कुछ पहली बार आप मुझे रूबरू हो रहे हैं, कुछ कहना चाहेंगे? मैं हमेशा से बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ बच्चन साहब का, और मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे ये मौका मिला है उनके साथ काम करने का, और बहुत मज़ा आ रहा है. आज आपको अवार्ड मिलने वाला है यहाँ पे? जी जी. दूर रहते हैं ज़्यादातर, आज आ गए? हाँ, फिल्मी अवार्ड से दूर रहता हूँ मैं. ये अवार्ड चल जाएंगे? मुझे खुशी होती है जब मेरे काम लोगों को पसंद आता है. आमिर, स्टाइलिश एक्टर किसे मानते हैं आप इंडस्ट्री में? कौन कौन है जो बहुत ही अपने आप को? सारे स्टाइलिश हैं मुझे लगता है. अक्षय कुमार, सलमान, शाहरुख, रणवीर, ये सब बहुत ही स्टाइलिश लोग हैं. दंगल अभी भी बहुत अच्छा काम कर रही है. जी. कुछ अपनी दंगल दुनिया में अलग अलग जगह अभी रिलीज़ हो रही है, और हर जगह उसको बहुत लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, तो हमें हमेशा खुशी होती है जब भी हम सुनते हैं इसके बारे में. एक जाने से पहले इसके बाद एक और क्वेश्चन है, उससे पहले एक क्वेश्चन है. मेरा भी एक सवाल है आमिर. हाँ आमिर, इन दिनों हम देख रहे हैं हमारी इंडस्ट्री में नेपोटिज्म की बहुत सारी बातें हो रही हैं, हाल ही में अगर आपने देखा होगा. ये तो बहुत लंबा क्वेश्चन पूछ लिया आपने. आप मानते हैं कि इंडस्ट्री में ये सारी चीज़ें हैं, क्योंकि आप इंडस्ट्री से लंबे टाइम से हैं? देखिए, हर जगह है, दुनिया में हर जगह है ये नेपोटिज्म. और जहाँ तक मेरा सवाल है, मुझे लगता है कि जो आदमी काम जानता है, जो मैं अपनी बात कर सकता हूँ, जो हमारी फिल्मों में हम लोगों के साथ काम करते हैं, एज ए प्रोड्यूसर मैं कास्टिंग करता हूँ, तो लोग जो काम जानते हैं, चाहे वो एक्टर हों, टेक्नीशियंस हों, उन्हीं को हम चुनते हैं, उन्हीं के साथ हम काम करना चाहते हैं. फिर चाहे वो मेरे रिश्ते में हों या ना हों, उससे कुछ मुझे फ़र्क नहीं पड़ता. नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरी ये जुर्रत बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं. हाँ बिल्कुल बिल्कुल. नहीं नहीं, वो तो होते रहता है, हमारी हर फिल्म में कुछ ना कुछ फोटो तो लीक होती है. मैं नाराज़ नहीं हूँ. बच्चन साहब का 75वां जन्मदिन. जी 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 हाँ जी हाँ. आपने काम कर रहे हैं कुछ उनके साथ यार, घर पे भी आप दिवाली वगैरह पे जाते हैं? बच्चन साहब के साथ तो मेरी बहुत यादें जुड़ी हुई हैं, जब से मैं फ़ैन था उनका, उनकी फिल्में देखता था, और जब से मैं उनके साथ पहली दफ़ा मिला, और हर दफ़ा वो इतनी इज़्ज़त से मिलते हैं, इतने प्यार से मिलते हैं, बहुत ही ग्रेसफुल इंसान है वो, और उनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला. 75वां जन्मदिन, बधाई देना चाहिए आप दे देंगे? मैं तो उनको खुद बधाई दूंगा. ज़रूर ज़रूर. अमित जी को मेरी तरफ से 75th ईयर की बहुत बहुत बधाइयाँ. एंड यू आर अ वेरी स्पेशल पर्सन फॉर ऑल ऑफ अस. वी हैव learned so much from you. You have given us so much joy, and may you continue to do that and continue to rise and inspire us. Thank you. इरफान सर इस तरफ भी. सर सर राइट पे. सर सर इरफान सर इस तरफ. सर सर अरे हटा, थके नहीं. अरे इनको पिक्चर लेना, एक रुक जाओ. पर आप हमारे लिए रुकेंगे ना? क्या बात है, क्या फिल्टर लगाया आपने. लव लव साइड पे डाल दिया. ग्रेट. अरे यार ये भाई, इसको ये बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, मैं इसकी इंटेलिजेंस से कोप नहीं कर पा रहा हूँ. मैं समझ नहीं पाऊँगा इनकी बात है. बहुत इंटेलिजेंट आदमी है. सर आपके सामने हॉलीवुड की टीम आ रहा है, आप यहाँ पे बात. मैं ऐसी गलती से आ गया इधर भाई. बोलिए. आदाब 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 आदाब. आपका इंतजार था, बेहद खूबसूरत लग रहे हैं आप. खूबसूरत, चलो शुक्रिया.
मेरा ड्रेस डिजाइनर है नहीं, वो बोलता है यार, वो मुझे जो पहनाते हैं उसमें कभी कुछ मैं बोलता हूँ कि हाँ ये पहनाओ ये मत पहनाओ, ज़्यादातर वही डिसाइड करते हैं। तो कई बार ऐसी चीज़ें ही पहन लेता हूँ जो मुझे समझ में नहीं आती लेकिन पहन लेता हूँ, क्योंकि अगर उसमें पसीना नहीं आ रहा, उसमें वेदर ठीक है और उसमें आप ठीक ही लग रहे हो, और कई बार आपको खुद ठीक नहीं लगते लेकिन लोगों को ठीक लगते हो तो आप पहन लेते हो, शो बिजनेस है। आप तो इतना ही देख रहे हो ना, आपको क्या पता क्या लग रहा है इसे, नीचे मैंने लुंगी पहन रखी है, आपको क्या पता। अटायर के बारे में कौन है, ये शांतनु निखिल का ये वो है डिज़ाइन है और बहुत बढ़िया है, और इसमें ये कुर्ता है, ठीक है, ये कुर्ता है, जैकेट है, इस पर बटन है तो थोड़ा सा खुल गया है, बटन आपका ढीला रहता है ना, कई बार ढीला आपको थोड़ा ऐसा रहता है, वो भी स्टाइल है। और इसमें क्या था ना, शलवार बनाई थी, शलवार का कपड़ा छोटा पड़ गया है, ये चिपका दिया, देखो अच्छा लगा।